ब्यावर जिले के सेंदड़ा क्षेत्र में लगातार 3 दिनों की तूफानी मूसलाधार बारिश ने जनजीवन अस्त व्यस्त कर दिया है। ग्राम पडाला की बाढ़नी घाटी में एक आशियाने की छत अचानक भरभरा कर गिर गई, जिससे हादसे के समय घर में मौजूद जितेंद्र राम और 12 वर्षीय हिमांशु मलबे में दब गए। वहीं काफी नुकसान हुआ है। ग्रामीणों ने तुरंत राहत कार्य कर दोनों को बाहर निकाला। हादसे में दोनों घायल हुए, जिनमें मासूम को गंभीर चोटें आई हैं। परिवार पहले से आर्थिक तंगी से जूझ रहा है। ग्रामीणों ने प्रशासन से पीड़ित परिवार को मुआवजा और सहायता देने की मांग की है। वो आधे बार गोल्डी पर जुड़ा सब के उतरवा हुआ एक बार केन गया